वाह ये देखो बच्चों कितने सारे खिलौना किचन में भरे हुए हैं। वाह ये देखो बच्चों, चलो बच्चों एक एक को क्लीन करेंगे अभी। वाह ये देखो बच्चों ट्रैक्टर, बाइक, वाह टाइगर, वाह देखो बच्चों। ये देखो बच्चों, चलो बच्चों एक एक को अभी रैंप पार कराएंगे और पानी के अंदर क्लीन करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों ये तो स्कूटर है। चलो बच्चों इसको रैंप पार कराएंगे। वाह ये देखो बच्चों, चलो बच्चों इसको लेकर चलते हैं, रैंप पार करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों। वाह ये देखो बच्चों, ये क्या है? चलो बच्चों इसको क्लीन करना पड़ेगा, फिर पता चलेगा। पानी के अंदर क्लीन करके साफ करेंगे, फिर देखते हैं इसके अंदर क्या है। वाह ये देखो बच्चों, पूरी वाह। चलो बच्चों इसको लेकर चलते हैं बच्चों। वाह ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों अभी क्लीन करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, वाह ये क्या है बच्चों? चलो बच्चों इसको क्लीन करना है बच्चों। ये तो बाइक लग रही है, राइडर बाइक। चलो बच्चों इसको क्लीन करेंगे, अभी देखते हैं इसके अंदर क्या है। वाह चलो बच्चों इसको पानी में के अंदर क्लीन करने ले जाते हैं। वाह ये देखो बच्चों, वाह बच्चों इसको लेकर चलेंगे। वाह ये देखो बच्चों, ओ नो बच्चों, ये क्या बच्चों? बच्चों ये तो बाइक लग रही है। चलो बच्चों इसको भी क्लीन करने लेंगे। वाह ये देखो बच्चों, चलो बच्चों। वाह चलो बच्चों इसको क्लीन करेंगे, रोड से रैंप से पार कराएंगे। ये देखो बच्चों, वाह ये देखो बच्चों। ओह नो बच्चों, बच्चों ये देखो बच्चों, वाह। चलो बच्चों इसको रैंप से पार करेंगे और इसको क्लीन करेंगे। बच्चों ये तो ट्रेन गाड़ी है, ये देखो बच्चों। वाह चलो बच्चों इसको लेकर चलेंगे। ओह नो बच्चों, ये तो बहुत बड़ी गाड़ी है, देखो बच्चों। चलो बच्चों इसको लेकर चलेंगे ट्रेन गाड़ी को और रैंप से पार करेंगे। देखो बच्चों, वाह ये देखो बच्चों, ट्रेन गाड़ी भी रैंप पार कर लिया। वाह ये देखो बच्चों, ये क्या है? चलो बच्चों इसको क्लीन करेंगे बच्चों। ये तो एरोप्लेन लग रहा है मुझे। वाह ये तो छोटा गुड़िया डोल है इसके ऊपर। अरे बच्चों जल्दी इसको सीधा ऊपर बैठाना पड़ेगा और इसको रैंप पार करना पड़ेगा। ये देखो बच्चों, वाह चलो बच्चों इसके ऊपर बैठ गया ये तो। चलो बच्चों इसको रैंप पार करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, एरोप्लेन अभी ले इसको जाएगी। वाह ये देखो बच्चों, अभी रैंप पार करेंगे। वाह ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों, चलो बच्चों इसको क्लीन करेंगे अभी। बच्चों ये देखो कितने सारे खिलौनों को हमें रैंप पार कर दिया बच्चों। वाह ये क्या बच्चों? बच्चों ये तो हमारा ट्रक लग रहा है। ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों कितना गंदा लग रहा है। चलो बच्चों ये क्या है? बच्चों ये तो टाइगर लग रहा है मुझे। चलो इसको अंदर भर देंगे। वाह अरे बच्चों ये क्या है? बच्चों ये तो गाय लग रही है मुझे। चलो बच्चों इसके अंदर रखेंगे और यहाँ से ट्रक को रवाना करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, वाह ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों हमारा ट्रक रैंप पार करेगा। ओ देखो बच्चों, वाह ये देखो बच्चों, वाह ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों। बच्चों ये बच गया, इसको भी क्लीन करना पड़ेगा। ये देखो, चलो चलो चलो। वाह ये देखो बच्चों, ये क्या है? चलो बच्चों इसको क्लीन करेंगे अभी। वाह ये देखो बच्चों, चलो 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 चलो। वाह चलो बच्चों इसको अब पानी के अंदर रैंप से पार करेंगे और इसको क्लीन करेंगे। वाह ओ नो बच्चों, ये देखो बच्चों। वाह देखो बच्चों कितने सारे खिलौने हैं। चलो बच्चों इसमें आप क्लीन करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, ये क्या है? बच्चों ये तो घोड़िया डोल का सील लग रहा है मुझे। चलो इसको यहाँ रखेंगे। वाह ये देखो बच्चों कितना क्लीन हो गया ये तो। ओ नो बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों ये तो एक टाइगर लग रहा है। चलो बच्चों इसको यहाँ रखेंगे। वाह हुड़ी बाबा। ओ नो बच्चों, ये क्या है? चलो बच्चों सारे खिलौनों को क्लीन करेंगे अभी। ओ नो बच्चों, ये तो हमें बाइक लग रही है। वाह कितनी प्यारी बाइक है। चलो इसको यहाँ रखेंगे। वाह ये देखो बच्चों, ओ नो बच्चों, ये तो ट्रेन टूट गई है ट्रेन का। वाह ये तो एक हिस्सा है ट्रेन का। चलो इसको यहाँ रखेंगे। वाह ये देखो बच्चों, हुड़ी बाबा। ओ नो बच्चों, ये भी एक ट्रेन का हिस्सा लग रहा है मुझे। वाह चलो बच्चों इसको यहाँ रखेंगे। देखो बच्चों ये तो कितना क्लीन हो गया है। चलो इनको यहाँ रखेंगे। वाह ये देखो बच्चों, और बच्चों ये तो पलट खा गई ट्रेन। चलो बच्चों और खिलौना निकालेंगे इसके अंदर। कितने सारे खिलौने हमने रैंप से पार किया और क्लीन कर दिए। देखो बच्चों तुम सब्सक्राइब कर दो जल्दी से बच्चों। ये ऑटो रिक्शा किसका है? अरे बच्चों ये तो स्कूटर लग रहा है मुझे। चलो इसको यहाँ रखेंगे। वाह ये देखो बच्चों, ओह ना बच्चों, ये तो किसका पहिया लग रहा है? अरे बाबा हुडी बाबा। अरे बच्चों ये तो इसका पहिया है। ये देखो बच्चों, और से बच्चों क्लीन करेंगे। अरे बच्चों आज तो बाइक ही बाइक निकल रही है हमारे पानी के अंदर से, क्लीन कर दिया हमने तो। वाह ये देखो बच्चों, तीन तीन बाइक लग रही है मुझे तो। वाह हुडी बाबा। ओह ना बच्चों, ये क्या चीज़ है? चलो बच्चों इसको क्लीन करेंगे। वाह ये देखो बच्चों, और बच्चों वाह ये देखो बच्चों, ये तो कितना क्लीन हो गया। और इसका सीट टूट गया, ये तो सीधा कर देंगे। वाह देखो बच्चों, चलो बच्चों और क्लीन करेंगे। इसके अंदर कितने सारे छोटे। वाह ये देखो बच्चों, वाह ये देखो बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों ये तो एरोप्लेन लग रही है बच्चों। वाह चलो इसको उड़ा के ले जाना पड़ेगा हमको। वाह ये देखो बच्चों,
कितने सारे खिलौने क्लीन कर दिया हमने। ये देखो बच्चों, वाह। चलो बच्चों और क्लीन करेंगे, कौन सा खिलौना मिलेंगे हमें इस पानी के अंदर। ओ नो बच्चों, ये तो एक ट्रैक्टर गाड़ा है। वाह, चलो इसको यार रखेंगे। ये देखो बच्चों, ओ नो बच्चों और ढूंढेंगे कितने कितने सारे खिलौने इसके अंदर, पानी के अंदर क्लीन करना पड़ेगा हमको। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो एक 4x4 गाड़ी है। वाह, चलो इसको यार रखेंगे। ये देखो बच्चों, हुडी वाह वाह, कितना प्यारा लग रहा है बच्चों तुम सब्सक्राइब कर दो जल्दी से। ओ नो बच्चों, ये क्या, ये तो हमारी काऊ है, गाय खाएगी। ये तो गाय है, देखो बच्चों। चलो इसको यहाँ पर रखेंगे। वाह, हुडी वाह वाह। ये देखो बच्चों, ओ नो बच्चों, इसके अंदर और क्या है इतना बड़ा, ये क्या लग रहा है मुझे। ओ नो बच्चों, ये तो हमारा ट्रक लग रहा है। देखो बच्चों कितना क्लीन हो गया ये तो। वाह, ये देखो बच्चों, ओ नो बच्चों, कितना क्लीन ट्रक है हमारा। चलो इसको यार रखेंगे। वाह, ये देखो बच्चों, ये देखो कितने सारे खिलौनों को क्लीन कर दिया। चलो बच्चों सब्सक्राइब कर दो जल्दी से, लाइक कर दो। वाह।